हाय माय नेम सुमित्रांजन पट्टनायक। चलतु गोटे आज एक्सटेंशन बोर्ड तार देखु कौन प्रोब्लेम है चलन चेक करवा लगुनि। देखो फास्ट आम करेंट सप्लाई दे करेंट आसुना टेस्ट करवा। देखो देखो करेंट आसुना। देखो यार स्विच टी प्रोब्लेम अच्छी फंक्शन करूना। चलतु स्विच टी रिप्लेसमेंट करवा। देखो नुआ स्विच टी इंस्टॉलेशन करवा साइज अनुसार। फास्ट चेक करवा फ्यूज टी देखा भी चेक करवा कंटिन्यूटी यार। देखो फ्यूज टी खराब अच्छी बोधे कंटिन्यूटी आसुनी। फ्यूज टी खराब अच्छी नुआ फ्यूज टी पकेवा स्विच टी पके। चलो चलो तो देखो तो स्क्रू सब ओपन हो जाए। चलतु चलो अब देखो सोल्डिंग आयरन साहाय्य हिट करके पॉइंट ट्यूब काढ़ा तापर नुआ स्विच टी इंस्टॉलेशन करवा। चलो स्विच टी को बाहर काढ़ा। पुश अच्छे पुश करके स्विच टी बाहर काढ़ नुआ स्विच टी इंस्टॉलेशन करवा। देखो स्विच टी साइज रे फिटिंग हो जाए। एबे आपको टिके रेसेस टाइप रो करदवा। चलते अब फ्यूज टी नुआ फ्यूज टी देखो नुआ फ्यूज टी कंटिन्यूटी टेस्ट कर चेक करी। देखो फ्यूज टी भल अच्छे ना चेक कर। आउ गोटे न्यू फ्यूज देखो ब्राउजर बाहर देखो। चलो फ्यूज टी पकई ऑन कर। चलो चेक करवा। देखो एबे इंडिकेटर देखो लगी ताले बोर्ड टी ठीक हो जाए। देखो स्विच ऑन ऑफ कले। देखो स्विच ऑन ऑफ कले हमार लगुच फ्यूज टी ठीक अच्छे। जब आप वीडियो भल लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।